तो आज हम लोग खेलने जा रहे हैं। आज हम लोग जा रहे हैं कार खरीदने। आज दोस्तों अब हम लोग चलते हैं कार खरीदने। अब कार खरीदने चलते हम लोग। मैंने एक पाई जोड़ के मस्टैंग के लिए पैसे करने को रेडी कर दूँगा। दोस्त ने मुझे एक्चुअली लोकेशन भेजी है, यहाँ पे थोड़ी सस्ती पे मस्टैंग चलो मैनेजर से बात करके आते हैं। अब मैनेजर से बात करके आते हैं। और ये रही अपनी प्यारी सी मस्टैंग। यहाँ पर दो मस्टैंग है, एक ये वाइट वाली है और एक ये रेड वाली है, पर मैं तो रेड वाली लूँगा, रेड वाली। चलो अब अपनी गाड़ी की डिलीवरी ले लेते हैं। चलो मैं तो आ गया। तो दोस्तों मैनेजर ने बात कर ली, मैंने उससे बात कर लिए, पैसे वैसे दे दिए। उन्होंने कहा कि मतलब तुम्हारी गाड़ी नीचे खड़ी हुई है, लो गाड़ी की चाबी और तुम जाओ, गाड़ी की चाबी लो और चलो। तो मैं गाड़ी की चाबी लेकर जा रहा हूँ। बहुत सारे सुपर कार हैं। क्या लग रही है यार, बाप रे। सब गाड़ी बेकार है। पहले भाड़ा लेके चलता हूँ, धीरे धीरे लेके चलता हूँ। अरे गलत अभी न्यू गाड़ी खरीदी है ना, तो अभी पेट्रोल इंटीरियर भी कितना चमक रहा है। चलो दोस्तों पेट्रोल तो बढ़ा गया है।
मैं अब अपनी मम्मी को बुला के लेके आता हूँ। मैंने अपने मम्मी पापा को बोला है तो मेरे मम्मी पापा ओके बहुत खुश हो फिर हम लोग के घर के अंदर। ओके आज के लिए इतना ही। ओके बाय। आप लोग देख सकते हो मम्मी पापा कहाँ गए।